दोस्तों, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल हेल्थ ट्रिक टेक्नोलॉजी में आपका स्वागत है। जैसा कि आप लोग ऐसे व्यक्ति को देखे होंगे जिसको हमेशा कोल्ड होता है, तो उसके कोल्ड मतलब होता है जुकाम होना। तो मैं उसके बारे में बताने वाले हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, जिसको जुकाम होता है तो उनको खांसी आना, गले में खराश होना, पूरे बॉडी में हल्का हल्का सा दर्द होना, काम में मन ना लगना। तो ऐसे व्यक्ति जब को कोल्ड हो जाता है तो अपने इस मेडिसिन को आप अपने मेडिकल स्टोर्स पे, नाम याद है तो ले सकते हैं। इसको बोलते हैं OTC, ओवर द काउंटर ड्रग्स। ऐसे दवा जो अपने आप से परचेज कर सकते हैं, आपको मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी। और ये अलग अलग ब्रांड नेम से आती हैं। इसमें 2-3 फार्मूले पड़े होते हैं। इसमें चेस्टान कोल्ड करके नाम आते हैं। इसमें पैरासीटामॉल, सेट्राजीन, हाइड्रोक्लोराइड, फेनाइल एपिनेफ्रिन फार्मूला जो होता है, ये सारे पड़े होते हैं। तो ऐसे में क्या होता है, व्यक्ति को काम करने का बहुत मुश्किल का समस्या करना पड़ता है। तो हल्क में और आँखों में रेडपन हो जाना जुकाम के चलते। तो वो दवा जो हम बताए हैं, आप इसको अपने मेडिकल स्टोर पे आसानी से परचेज कर सकते हैं। और ऐसे मेडिकल नॉलेज लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।